आप देख रहे हैं पूजा टीवी 24। आज हम आपको ले चलते हैं भिवंडी के महाड़ा कॉलोनी नद्दी नाका जनता की आवाज़ और आवाज़ आज तक टीवी न्यूज के संपादक फ़हीम फारूकी के कार्यालय, जहां पर उपरोक्त चैनल का कैलेंडर 2020 का उद्घाटन समारोह रखा गया था, जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में भिवंडी महानगर पालिका की महापौर प्रतिभा विलास पाटिल व सुपुत्र म्यूरेश पाटिल, भिवंडी पूर्व के आमदार रईस शेख और पश्चिम के आमदार महेश चौगले के रूप में उपस्थिति देखने को मिली। इसके बाद पत्रकारों और शहर के कई मान्यवरों की उपस्थिति देखने को मिली, जहां पर आए हुए मेहमानों व पत्रकारों का साल पुष्पगुच्छ तथा ट्रॉफी के साथ सत्कार किया गया। पत्रकारिता एक ऐसा सेवा संगठन है जिसमें आज देखने को मिला एक मंच पर कई पार्टियों के वरिष्ठ नेताओं को देखने को मिला। आप देखकर खुद अंदाज़ा लगा सकते हैं। इसके बाद अपने शुभेच्छा संदेश में महापौर प्रतिभा विलास पाटिल ने क्या कहा, देखें इस विशेष रिपोर्ट को। पहले प्रभावित किया जा रहा है। मेहमानों के हाथों में एक तिरंगे से सर एक लो ना इधर आप लोग
जावेद फारूकी साहब सभी ने मिलकर आज छठे साल में ये छठा कैलेंडर उद्घाटन समारोह मंच भले ही छोटा है, भिवंडी शहर जहाँ जहाँ से चलता है वो सारी हस्तियाँ आज इस मंच पर मौजूद हैं। मैं आए हुए सभी मेहमानों का इस्तेमाल करता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया। दूसरा, तैयारी में रहें और इस मंच से हम ये मैसेज भी दे रहे हैं कि देखने वालों देखो, जो गलत फहमियां पैदा करते हो ऐसा कुछ भी नहीं। भीम आर्मी के राष्ट्रीय अध्यक्ष यहाँ मौजूद है, करना है गयासुद्दीन अंसारी साहब का, कैसर मेहमद साहब का। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। हमारे अगले मेहमान करेंगे, इस्तेकबाल करेंगे फहीम फारूकी की आवाज की पूरी टीम इमाम अंसारी साहब का इस्तेकबाल। हमारे अगले मेहमान एडवोकेट साजिद मोमिन आबिद मंसब साहब का इस्तेकबाल करें। मूसा ग्रुप हमारे पश्चिम के आमदार महेश चौगले जी का सत्कार करने की तैयार है। नीचे का नीचे भाई ग्रुप है और भिवंडी शहर पूर्व आमदारों का सत्कार करने के लिए एक ही साल में देखिए हमारे शहर की ये कौमी एकता की निशानी। उनके लिए मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। इसके लिए हम सबको यहाँ पे आमंत्रित किया, उसके लिए मैं सबका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। हमारे दोनों आमदार तो अच्छा काम कर ही रहे